आज हम लोग आए हुए हैं राजगीर को सुंदर दृश्य देखने के लिए। और ये जो राजगीर है के बीच में जो बना हुआ है ग्लास ब्रिज, ये कितना सुंदर जगह पे बनाया गया है। ये चारों साइड से पहाड़ घेरा हुआ है और बीच में ग्लास ब्रिज है। और ये ग्लास ब्रिज इतना नीचे है और उसके बाद भी पहाड़ इतना ऊंचा है कि कह नहीं सकते हैं। आप ये लोग देख सकते हैं, ये नज़ारा इधर से गए हैं, यहाँ पे सफारी भी बनाया गया है। इसी के बीच में इतना बड़ा एरिया